if you are not doing, what is the harm? Narad Rishi, Narad Muni will stay 5 minutes. Stand up. Speak on mic. English. In English. Leave for bhajan. Why you should do bhajan? And you can also tell them that you are coming from so many countries, you are doing so many sacrifices, but Indian, taking mala, tilak. Not this sticky, tilak. Not tilak. They should fire on them. Being Indian, being in Vrindavan Mathura, and not following. That's why you should continue. Chakshuvan Malikam Jaina. So in order to make some progress with this human birth, as Sudhananda Prabhu was saying at the last house when we had a translation about going around in a circle, and if we miss the door, so the door is bhajan, the door is worship of the Lord. We must involve, we must use our human form of life to serve and glorify and worship Lord Krishna. We must initially, we externalize and we worship the murti form, we worship in many different festivals and so on like that. And then ultimately we have to internalize, we have to understand the Lord and our relationship with Krishna. So this demands that we perform serious bhajan for so many hours in the day. We must develop this mood of chanting, basically, and reading, and remembering Sri Krishna as much as we can during the day. We fill our time sometimes with so many different activities and areas of concern which have nothing directly to do with the Lord. But as we progress in bhajan, we should be focalizing that more and more on exclusively thinking about our relationship with Krishna, and particularly as a servant of Srimati Radharani, we must be meditating on that aspect. To gain Lord Krishna's mercy, we must gain Srimati Radharani's mercy, so we can focus our attention on Radha and Krishna's pastimes. And on this Brajmandal Prikrama, we have so much opportunity to imbibe this mood of remembrance of Lord Krishna's pastimes and our service in particular to Srimati Radharani. Srinarayan Maharaj was telling us last night the progress of bhakti, the path of bhakti, how we must come to a point deep inside us when we choose between material existence or spiritual existence. We have this choice, and through the mercy of Srinarayan Maharaj, he pulls us very much to a point to make this choice. Do we want spiritual life? If we want spiritual life, then material life must totally go. There's no two, you can't have your feet in two boats. Actually, we have to make a choice, we have to make a decision. And it's an all-inclusive decision. If we decide for spiritual life, then the whole material aspect has to be minimized. So it's a gradual process, but we come to this point. And through bhajan and worship, we develop the feelings towards Lord Krishna. Lord Krishna wants to know how much we love Him. It's not a question of so much how good we are in a sense, but how much do we feel for Him? How much bhav, how much feeling do we have for the Lord? At the end of the day, this is, I think, the understanding that we must come to develop a feeling for Krishna, an understanding and a love for the Lord. So this is the purpose and development of bhajan.
आज संसार के सभी लोग वो धनी हो गरीब हो, बूढ़े हो नौजवान हो, सभी लोग बड़े दुखी हैं। कोई ऐसा नहीं जो सुखी हो। आज लड़कियां भी उमंग से स्कूल में कॉलेज में जाती हैं और भविष्य की कल्पना करती हैं, सुंदर सुखद भविष्य की, किंतु कॉलेज स्कूल छोड़ते ही फिर वो दुखी हो जाती हैं, विशेषकर के विवाह करने पर और दुखी हो जाती हैं। पुरुष लोगों को एमए बीए पीएचडी डीलिट पढ़ते हैं, नौकरी नहीं मिलती, बिजनेस भी बहुत काफी महंगा हो गया है, बेचारे कुछ नहीं कर पाने के कारण वो भी दुखी हो जाते हैं। वो समझते हैं कि रुपए पैसे से धन से संपत्ति से सुखी हो जाएंगे, किंतु आज तक सोने की लंका वाला रावण, हिरण्यकश्यप जैसे लोग, दुर्योधन जैसे बड़े धनीमानी लोग इस जगत में सुखी नहीं रह सके। इसलिए प्यारे बंधुओं, हमारी प्राचीन संस्कृति वैदिक संस्कृति के साथ भगवान के भजन के बिना चाहे लाख उपाय करो, कोई भी सुखी नहीं हो सकता है। विदाउट डूइंग भजन ऑफ कृष्ण एनीवन कैनॉट बी हैप्पी, दे कैनॉट हैव ए पीस ऑफ, ए वेरी लिटिल पीस ऑफ माइंड, एनीथिंग। इसलिए हम लोगों को सोचना चाहिए कि प्रारंभ से हम धनी गरीब जैसे हैं, भगवान का भजन जरूर करना चाहिए। हमारे भारतवर्ष में भी अयोध्या में राम आए, पंजाब की तरफ में कहीं नृसिंह जी आए, बुद्ध गया में बुद्ध देव आए, बहुत से भगवान के अवतार हुए, बड़े बड़े ऋषि महर्षि लोग हुए हैं, किंतु इस मथुरा भूमि में ब्रजमंडल में स्वयं समस्त अवतारों के मूल, समस्त भगवानों के भी भगवान अवतरित हुए। नारायण भी जिनके अंश हैं, राम इत्यादि की तो सब बातें ही क्या है, सभी लोग उनके अंश हैं। ऐसे भगवान कृष्ण का यहाँ पर आविर्भाव और जन्म हुआ मथुरा में गोकुल। राम हैज अपीयर्ड इन अयोध्या, नृसिंह हैज अपीयर्ड प्रोबेबली इन पंजाब, सो मेनी, बुद्ध देव केम इन अपीयर्ड इन गया, सो मेनी मैनिफेस्टेशंस ऑफ कृष्ण दे अपीयर्ड एनीवेयर हियर देयर, बट कृष्ण हिमसेल्फ जो भगवान के भी भगवान है, सब कारणों के कारण है, सुप्रीम पर्सनालिटी ऑफ गॉड हेड कृष्ण अपीयर्ड हियर इन मथुरा एंड गोकुल। दे आर सो लकी, वी आर सो लकी, एनी हाउ यू हैव कम टू मथुरा, यू आर ऑल्सो लकी दैट यू हैव कम टू ब्रज एंड यू आर गोइंग टू डू परिक्रमा ऑफ मथुरा। किंतु ऐसा होने पर भी बहुत दुख होता है कि इस मथुरा में चंडी दुर्गा कंकाली इनकी उपासना करते हैं, उनके कुल देवता ये लोग हैं। देवी के जागरण में शराब की प्याले चलते हैं, शराब के प्याले चलते हैं, प्याज लहसुन यहाँ पर खाते हैं, यहाँ तक कि मांस की भी दुकान और अंडे की दुकानें चारों तरफ लगी हुई है। ये बड़े दुख और परिताप की वस्तु है। हमारी संस्कृति वैदिक लुप्त होती जा रही है, किंतु अब देखते हैं कि भारत के लोग भूलते जा रहे हैं और विदेश के लोग इसको ग्रहण करते जाते हैं। आप देखते हैं कि ये विदेशों से लड़कियां आई हैं, भारतीय वस्त्र पहन रही हैं, हाथों में चूड़ियां देखेंगे, गले में तुलसी की माला, सिर पर तिलक तिलक, और भारतीय ड्रेस में है। और हमारी यहाँ की लड़कियों को देखो, गाउन पहन रही है ना, क्या पहन रही है, फ्रॉक, फ्रॉक मैंने क्या मेढक वो पहन रही है, कले में तुलसी की तो जरूरत ही नहीं है, नाइट क्लबों में जाने की तैयारियां होती हैं। इसलिए ये सबको छोड़ करके शुद्ध आचरण विचार रख करके
गरीब धनी अमीर स्त्री पुरुष सब लोगों को भगवान का भजन करना चाहिए। उन लोगों को अधिकार है, मृदंग हमारा बजता है, मृदंग का ताकि धिकतान धिकता, उनको अधिकार है जो भगवान का भजन नहीं करते। इसलिए चाहे वो स्त्रियां हो, घर की बहुएं हो, लड़कियां हो, लड़के हो, वृद्ध हो, जवान हो, धनी हो, अमीर हो, कोई भी बात नहीं, बुरी चीजों को छोड़ो, इन चीजों को अपनाओ। शराब, मदिरा, गांजा, भांग, सिगरेट, अफीम, चूरूट, चाय, कॉफी, अंडे, ये सबको दूर रखो। और इससे भी इंपॉर्टेंट ये चीज है, अपने हृदय से काम, क्रोध, लोभ, मद, मोह हटाओ। इट इज नॉट डिफिकल्ट टू गिव अप मीट, एग्स एंड ऑल दीज थिंग्स, वाइन, बट इट इज वेरी डिफिकल्ट टू टेक रीड ऑफ काम, क्रोध, लस्ट, एंगर एंड ऑल दीज थिंग्स। इट इज सो इंपॉर्टेंट, सो वी शुड ट्राई टू गिव अप ऑल्सो एंगर, लस्ट एंड ऑल desires of enjoyment, sense gratification। इसलिए हम लोगों को ये सब जो बुरी आदतों को छोड़ करके, आज कैंसर हो रहा है, टीबी हो रही है, किस लिए? बीड़ी, सिगरेट, चूरू, तंबाकू के मसाले, पान के मसाले, ये सब खाते हैं बच्चेपन से और फिर उनके शिकार हो जाते हैं, रोग हो जाता है, ब्लड प्रेशर हो जाता है, तरह तरह के प्रेशर आते हैं। भगवान का भजन करो, सुखी रहो, डू भजन एंड बी हैप्पी। बिना भजन के कोई सुखी और शांति नहीं रह सकता। बड़े बड़े घर कमरे ही इंद्र जैसा वो सुखी नहीं बना सकता। पैलेसेस कैन गिव नो हैप्पीनेस, हैप्पी एंड एनीथिंग, पीस ऑफ माइंड, दे कैन नॉट गिव एनीथिंग। इसलिए इसको सब छोड़ करके भगवान का भजन करो, ये समझो कि मैं शरीर नहीं हूं, आत्मा हूं। दुख में, सुख में, सब में भगवान का स्मरण करो, देखो तुम्हारे दुख दूर चले जाएंगे। एक यही उपाय है, दूसरा उपाय नहीं है। यदि डॉक्टरों ही लोग औषधि दे करके ठीक कर देते तो वो क्यों मर जाते हैं, वो क्यों पागल हो जाते हैं? इफ डॉक्टर कैन गिव रेमेडी ऑफ रोग्स, व्हाई दे आर डाइंग, व्हाई दे आर सफरिंग फ्रॉम सो मेनी डिजीज। इसलिए आप लोग, सभी लोग, विशेष करके मथुरा में जन्म लेने वाले, मथुरा में रहने वाले, मथुरा में विवाह होकर के आने वाली लड़कियां या और लड़के जो यहाँ पर नौकरी चाकरी किसी प्रकार से मथुरा में हैं, व्रत में हैं, उनको भगवान का भजन जरूर करना चाहिए। बिना भगवान के सुख नहीं हो सकता है। बार मथे बरु हो यृत भजन सिद्धांत। यदि हम लोग पानी को मथने से घी हो जाए, मान ले, कोई हर्ज नहीं। इफ आर चर्निंग वाटर एंड घी में कम, इट में कम विफ आर वी आर ग्रैंडलिंग it may come oil it may be, but without hari bhajan no happiness, nothing। bina hari bhajan ke shanti aur sukh nahi hoga bhai, is cheez ko samjho। hum log yahi sandesh lekar ke mathura ki gali gali mein jate hain, gharon mein jate hain, jo bhajan nahi karte hain wo bhajan kare, jo dukhi hain wo bhi bhajan kare, sukhi hain wo bhi bhajan kare। एक दिन शरीर छोड़ना पड़ेगा, मरना पड़ेगा, अवसंभावी, डेथ इज श्योर, एंड आफ्टर दैट डेथ अगेन बर्थ इज श्योर। दिस चेन इज नॉट गोइंग टू बी स्टॉप्ड विदाउट भजन, बिना भजन के ये रुकेगा। इसलिए क्या करो, भगवान का भजन करो। हरे कृष्ण हरे कृष्ण। Yeah।